का भी फॉन्ट चेंज हुआ, स्पीड आई है 45 अंकित जी की। ओके। एंड रोहित 46 इस बार आए हैं। CV18 इंग्लिश में 45 एंड संदीप जी 59 100% डिसेबल के साथ। इंग्लिश 42 रॉन्ग। अगर रॉन्ग वर्ड सही हो जाते तो मज़ा आ जाता, ये तो बात है। बैक स्पेस आपने नहीं लिखा, आई थिंक डिसेबल किया इस बार। प्रमोद जी 51, राजकुमार जी 70 96 10 रॉन्ग है, 19 बैक हैं। बहुत ही गजब भाई। 70 46 45 प्लस इंग्लिश आने लगे और हिंदी में लगभग 45। के की 46 90 एक्यूरेसी। तो देख लो के कहाँ पे गड़बड़ हो रही है। रॉन्ग वर्ड करीबन तुमने हमें लगता है 12 या 11 वर्ड रॉन्ग कर दिए हैं भैया। इस पे इंग्लिश करते हैं तो 38 39, JR पर 42 43। समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। कुछ ना करो, प्रैक्टिस करते रहो। JR पर ज़्यादा कर लो, आराम से पास हो जाओगे। हमें पास होना है, 2-4 वर्ड ऊपर नीचे 2-4 वर्ड पर मिनट रहता है, हमें कोई मतलब नहीं है। हमारा टारगेट, जैसे मैंने टारगेट बताया 45 रखो। अगर 45 आने लगा ना JR पे तो वहाँ पे भी आपकी आराम से निकल आएगी 42 43। सर सर्दियों का सेशन, सर सर्दियों का सीज़न था, प्रैक्टिस नहीं कर पाया, गैस सिलेंडर ही धोता रहा। अच्छा शादियों का सीज़न था चलिए कोई दिक्कत नहीं है, अब हो जाएगा। नवीन जी 51 94 12 रॉन्ग। बैक स्पेस ये भी डिसेबल। और सबसे अच्छी स्पीड अभी इस बार मैं देख रहा हूँ दोबारा से, विजयंत राजपूत 41 एक्सरसाइज में 71 98। के की 46 आई थी। विजयन जी गजब बिल्कुल। टाइपिंग सेटिस्फेक्शन से नहीं हो पा रही कुछ दिनों से, एक आध दिन का गैप लेके आराम से टाइपिंग शुरू करिए। एक्चुअली जब ज़्यादा लंबा सेशन घिसता है, अब जैसे एडमिट कार्ड आ जाएगा ना तो फिर टाइपिंग मन से होने लगेगी। और ये गैप थोड़ा सा ज़्यादा हो गया तो इस वजह से टाइपिंग सेशन में मतलब थोड़ा सा नहीं करने का मन होता है। मैं भी समझ सकता हूँ ये चीज़ें। इंग्लिश 42 बहुत ही अच्छा निशान ये, पर क्या एक्यूरेसी बहुत डाउन कर दी भाई इंग्लिश में। इंग्लिश में एक्यूरेसी मैं बोलता हूँ करीबन 95 प्लस रखो, रॉन्ग वर्ड बिल्कुल नहीं। अरुण जी 41 में 26 इंग्लिश। आप हिंदी पर ज़्यादा फोकस करिए। आप एक्स सर्विस में नहीं, ये बता दीजिए ज़रा। अमित जी 42 हिंदी में। ओके। 42 में 39 की स्पीड, बैक 34। एक्यूरेसी बहुत ही कमाल की कर रहे हो भाई हिंदी में। पंकज पांडे, हम टीम USPA के सदस्य हैं। अच्छा जो लोग अभी लाइव हैं वो फैमिली हैं, बाकी सब बरसाती मेढक एडमिट कार्ड आने पर आते हैं बस बिल। अब मैं ऐसा नहीं कहूँगा, कुछ लोग शुरुआत में बहुत पहले 2 महीने 3 महीने पहले जुड़े थे, फिर उनकी स्पीड ठीक हो गई। और मैंने ये बोल भी रखा था, लाइव सेशन में आने का ये मतलब नहीं है कि आप लोग को मैं फोर्स नहीं करता हूँ। आपकी टाइपिंग अच्छी हो गई हो, आप सेशन को ब्रेक ले सकते हो, जब मानो तब देखो। लाइव में आने की कोई वैसे फोर्सफुली नहीं है कि मतलब आपको आना ही है, बस प्रैक्टिस आपकी जारी रहनी चाहिए। ठीक। घर वालों ने हलवाई के पास लगा दिया, बहुत परेशान कर दिया। अच्छा टाइपिंग कब तक होगी, कुछ आइडिया सर? अभी कोई आइडिया नहीं है। नेहा 43 97 29। स्पीड में बार बार मेंशन करता हूँ, मेरा आप लोग थंबनेल भी देखते होगे तो उसमें लिखता हूँ कि 40 प्लस हिंदी और हिंदी इंग्लिश 45 प्लस। तो ये टारगेट जो अचीव करके चलेगा ना तो उसको बहुत ही कम। हिंदी में मैं मानता हूँ कि सभी एक्सरसाइज में आपकी स्पीड इतनी गेन नहीं हो सकती, पर इंग्लिश में आप 45 के अप्रॉक्स रह सकते हो। 2-4 वर्ड पर मिनट नीचे हो सकता है, पर इंग्लिश में इजी एक्सरसाइज भी आती है तो 49 तक भी जा सकते हो। ठीक। इंग्लिश में मुक्ता 48 40। एक ये भी मतलब क्या कहूँ, जज्बा कह सकते हैं। मतलब अभी इन्होंने मैसेज किया था कि सर रिकॉर्डेड सेशन देखेंगे और उसके आने के बाद बोल रहे हैं मतलब स्पीड, मतलब तुरंत अपना सेशन ऑफिस आने के बाद तुरंत अपना सेशन स्टार्ट कर दिया। बहुत ही गजब भाई। कल गैप लूँगा, दोस्त की शादी है, जाऊँगा सुल्तानपुर। ओके सर। आज हिंदी की फर्स्ट एक्सरसाइज कौन सी थी? 41 42 थी हिंदी की आज। हिंदी की 41 और 42, इंग्लिश की 40 41। इंग्लिश 31 94। बहुत ही डाउन है संदीप जी। रिपीट करिएगा, बैक स्पेस कम करिएगा, पुराने वीडियोस देखिएगा, पुराने वीडियोस से बहुत ही हेल्प मिलेगी। प्रखर 43। सत्य सर फिर रॉ मटेरियल खूब खाया होगा, मसलन काजू बादाम। संदीप भाई धन्यवाद, और आप कंसिस्टेंसी अच्छा परफॉर्मेंस से देखता रहता हूँ। इकोलॉजी, हाँ सर कोड ना हो तो 100% एक्यूरेसी लाने की कोशिश करते हैं आपकी तरफ। बिल्कुल, ये चीज़ बहुत ही अच्छी लगी, ये चीज़ सभी को करनी चाहिए इंग्लिश में। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि कोशिश करो 100 लाओ,
पर 100 नहीं आएगी तो कम से कम 98 का टारगेट तो आपका आएगा, 99 अचीव करोगे, 98 99। तो ये एक सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा। ठीक, सेल्फ कॉन्फिडेंस